अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है आप सबके। दिन का आगाज़ होता है अज़कार से। उसके बाद मैंने जो है अच्छा सा अपने लिए यम्मी सा फैंसी सा नाश्ता बनाया। बच्चों के आने का टाइम हो गया तो उनके लिए मैंने मैंगो शेक बनाया क्योंकि उनका फेवरेट है। और वैसे भी गर्मी बहुत ज़्यादा, तो बच्चों को जो है वो कुछ हाइड्रेट रखने के लिए कुछ लिक्विड डाइट ही ज़्यादा देनी पड़ती है। मैंगो शेक मैंने रेडी कर लिया, या हेयर इज़ रेडी। बच्चों के आने का टाइम हो गया था, बच्चों को पिक किया डोर से, स्नैक्स वगैरह दिए उनको। उसके बाद जो है मी टाइम स्टार्ट हो गया, तो थोड़ा सा जो है मैं अपना एंजॉय कर रही थी। लाइफ में जो है ना बहुत ज़्यादा जो है कॉम्प्लिकेशंस आ जाती हैं। जब आप अपने आप को वक्त नहीं देते हैं ना, तो फिर आप सोचते हो कि आपने सारा वक्त दूसरों को खुश करने में लगा दिया, तो आपने अपने लिए तो कुछ वक्त निकाला ही नहीं। इसलिए अपने आप को टाइम देना प्रेफर करना चाहिए। और साथ में जो है मेरी शाम की चाय और स्नैक्स, और यहाँ पे होता है ब्लॉग का एंड। अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा,